ਸਾਸ਼ਰਾਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਫਾਸਟਵੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਖਬਰਨਾਮਾ ਮੈਂ ਆ ਦੇਵਿਕਾ ਜੈਨ ਤੇ ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਅੱਜ ਦੇ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੀਆਂ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਵੱਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੇ ਵੱਲਾ ਵਿਖੇ ਬਣਿਆ ਰੇਲਵੇ ਓਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਸਮਰਪਿਤ स्थानक सरकार बारे मंत्री डॉक्टर इंदरबीर सिंह नेचर ने द ITBI Y20 नॉर्थ जोन टाउन एंड कंट्री प्लैनेट्स कॉन्फ्रेंस नु कीता संबोधन अमृतसर विच होन जा रही L20 कॉन्फ्रेंस से संबंध विच पुलिस ने शहर विच कीता फ्लैग मार्च ਐਤਵਾਰ ਦੁਪਹਿਰ ਤੱਕ ਮੋਬਾਈਲ ਇੰਟਰਨੈਟ ਸੇਵਾਵਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹਨ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਵੱਲੋਂ ਵੱਲਾ ਵਿਖੇ 32 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ ਬਣਾਏ ਗਏ ਰੇਲਵੇ ਓਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਦਾ ਸ਼ੁਭਾਰੰਭ ਕਰਦਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕੀਤਾ ਇਸ ਰੇਲਵੇ ਓਵਰ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਆਖਿਆ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਥਾਨਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਇੰਦਰਬੀਰ ਸਿੰਘ ਨੇਚਰ ਸਾਂਸਦ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਜਲਾ ਮੰਤਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਤਾਲੀਵਾਲ ਮੰਤਰੀ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ETO ਵਿਧਾਇਕ ਡਾਕਟਰ ਅਜੇ ਗੁਪਤਾ ਵਿਧਾਇਕ ਜੀਵਨਜੋਤ ਕੌਰ नगर सुधार ट्रस्ट के चेयरमैन अशोक तलवार डिप्टी कमिश्नर हरप्रीत सिंह सूदन नगर निगम कमिश्नर संदीप ऋषि समेत कई लोग मौजूद सन जिथे मैं इस पुल के उद्घाटन की या पुल के चलने की बधाई दिना उत्थे मैं अमृतसर वासियों G20 के एजुकेशन समिट से कामयाब होने की भी बहुत बहुत बधाई जिहड़े अमृतसर साहब के लोगों ने बहुत प्यार दिता उन्होंने बहुत खुश गए हैं कुछ डेलीगेट आप चले गए कुछ डेलीगेट आप जो बहुत ही ज़्यादा खुश गए हैं इतों के लोगों का स्नेह मुहब्बत प्यार मेहरबानी बहुत खुश गए हैं होली सिटी अमृतसर साहब वास्ते ਸਾਡੀਆਂ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਆਉਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆ ਕੇ ਉਹ ਯਾਦਾਂ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਲਈ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਬੱਲੇ ਵਾਲੇ ਪੁਲ ਦਾ ਉਦਘਾਟਨ ਕਰਨ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ 3.5 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਾਉਣ 'ਤੇ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗਾ ਫਿਰ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਆ ਗਿਆ ਫਿਰ ਡਿਫੈਂਸ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕ ਛੱਡਿਆ ਡਿਫੈਂਸ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪੁਲ ਪਾਸ ਹੋਣ ਦਿੰਦਾ ਸੋ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨ ਦਿੰਦੇ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁਲ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਿਆ ਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਪੁਰਦ ਅਸੀਂ ਕਰ ਦੇਣਾ ਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ 22 ਨੰਬਰ ਫਾਟਕ ਵਾਲਾ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਉਦਘਾਟਨ CM ਸਾਹਿਬ ਆਉਣਗੇ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਜੋੜਾ ਫਾਟਕ ਵਾਲਾ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਅਗਲੇ ਨੇ ਰੀਗੋ ਬ੍ਰਿਜ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਆ ਭਗਤਾਂ ਵਾਲੇ ਮੰਡੀ ਦਾ ਅਤੇ ਝਬਾਰ ਰੋਡ ਵਾਲਾ ਇਹ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਬ੍ਰਿਜ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਹ ਪੁਲ ਨਾ ਬੜੀ ਲੌਂਗ ਓਵਰ ਡਿਊ ਡਿਮਾਂਡ ਸੀ ਹਲਕੇ ਦੀ ਕਿ ਇਸ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਪੁਲ ਬਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਪੁਲ ਕੁਝ ਇਹਦਾ ਪੈਂਡਿੰਗ ਸੀਗਾ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਵੀ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਦਾ ਔਰ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਡਿਲੇ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਨਸਾ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਇਨੋਗਰੇਟ ਕਰਨਗੇ ਔਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਨੇ ਔਰ ਰੇਲਵੇ ਵਾਲੇ ਰਲ ਕੇ ਪੁਲ ਬਣਾਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਗੱਲ ਰੇਲਵੇ ਦੇ 14 ਕਰੋੜ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ 7 ਕਰੋੜ ਦਿੱਤੇ ਕੁਛ ਅੰਦਰ ਬਕਾਇਆ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੈ ਲਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਪਰ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੁਲ ਬਣ ਗਿਆ ਪੁਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ CM ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਨੋਗਰੇਟ ਕਰਨਗੇ ਦ ITBI Y20 ਨੋਰਥ ਜ਼ੋਨ ਟਾਊਨ ਐਂਡ ਕੰਟਰੀ ਪਲੈਨਰਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿਖੇ ਟਾਊਨ ਪਲੈਨਰਸ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਰੀਜਨਲ ਚੈਪਟਰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਕੂਲ ਆਫ ਪਲੈਨਿੰਗ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਰੀਜਨਲ ਚੈਪਟਰ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਪੰਕਜ ਬਾਵਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਹੋਈ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੌਰਾਨ ਸਥਾਨਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਇੰਦਰਬੀਰ ਸਿੰਘ ਨਿੱਜਰ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮੰਤਰੀ ਡਾਕਟਰ ਇੰਦਰਬੀਰ ਸਿੰਘ ਨਿੱਜਰ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਡੀਨ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ SS ਬਹਿਲ ITBI ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ DS ਮੇਸ਼ਰਾ ITBI ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਪ੍ਰਦੀਪ ਕਪੂਰ ਹੈੱਡ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਅਸ਼ਵਨੀ ਲੂਥਰਾ
अमोलक सिंह समेत सारे मैंबर्स मौजूद सन। एक कोशिश होने की यही है टाउन प्लैनिंग वाले की कि जो अगे तो टाउन प्लैन करे वो इस तरह प्लैन किया जाए कि जो क्लाइमेट चेंज है उन्होंने पिछले आ जाए, जिस तरह ग्रीनिंग किस तरह करनी है या सोलर सिस्टम लगवाने ने या वाटर रिचार्जिंग करनी है सारा देख के, और सड़क किस तरह बनन, बिल्डिंग किस तरह बनन ताकि जो कोई अर्थ कोई आवे तो वह बिल्डिंग डिगण ना, लोग थले दबे ना जा नपे ना जा। प्लस ये भी है कि जो पुराने शहर बने हुए हैं उन्होंने रीमॉडलिंग जिन्हें बेस्ट पॉसिबल तरीका उत्थे की जाए, और डिजास्टर दे जो हों उदो सानू उन्होंने जोड़े उतों असी कटते हैं या जो घर बेघर हो जाते उन्होंने रखने वास्ते साढ़े को बिल्डिंग्स चाहिए ने। सो ये सारी चीज़ों वाल इस वक्त ध्यान दिता जा रहा है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सैमीनार है और बड़ी दूर तक ये मैसेज आएगा, और जी सा गवर्नमेंट है पंजाब की वह भी जिन्हें भी एसोसिएशन हो गए सारे टेकअप करेंगे। अब उसमें क्वेश्चन आता है कि हमारे यंग प्लानर्स उसमें क्या करेंगे, तो जो हमारे यंग प्लानर्स हैं नेशनल लेवल में जब नेशनल डिजास्टर मिटिगेशन प्लान बनेगा तो उसमें उसको एसोसिएट करेंगे कि किस तरीके से हमारे यंग प्लानर उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इस बार की जी नॉर्थ जोन कॉन्फ्रेंस का जी कह लो भी सानू बड़ा वधिया मौका मिलिया भी है, पंजाब नू मिली है, तो पंजाब रीजनल चैप्टर इंस्टीट्यूट ऑफ टाउन प्लानर्स इंडिया वालों अज की यह वाली कॉन्फ्रेंस कराई जा रही है, तो ये पंजाब हिमाचल हरियाणा उत्तराखंड यूपी ते दिल्ली सत्त स्टेट साड़ियाँ शामिल ने। और अर्बन प्लानिंग में हमें क्या क्या नए आयाम क्रिएट करने हैं उस पर हम विषय विशेषज्ञों के साथ चर्चा करके रिजॉल्व स्ट्रेटजीज फॉर्मुलेट करते हैं, और वो स्ट्रेटजीज हम कंसर्न स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को उनको भेजते हैं जिससे उनका इम्प्लीमेंटेशन हो सके। शहर विच पुलिस वालों किए गए सुरक्षा प्रबंधा नू लेके अमृतसर पुलिस वालों नीम फौजी बलों नू नाल लेके फ्लैग मार्च कढ़िया गया। डीसीपी परमेंद्र सिंह पंडाल ने दसिया कि अमृतसर विच 19 ते 20 मार्च नू होण जा रही L20 मीटिंग नू लेके अमृतसर पुलिस वालों बेहतर सुरक्षा प्रबंध किए गए हैं, जिस दे संबंध विच एक फ्लैग मार्च कढ़िया गया है। ਜਿਵੇਂ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ G20 ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ L20 ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਬਰ ਦੇ ਡੈਲੀਗੇਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਜਦੋਂ 19 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਨ ਦੇ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸੈਸ਼ਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੱਲਣੇ ਨੇ, ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕਰੀਬ 5 ਵਜੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸ੍ਰੀ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣਾ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਲਿਆਂਵਾਲਾ ਬਾਗ, ਫਿਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕੇ ਪਾਰਟੀਸ਼ਨ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਔਰ ਦੁਰਗਿਆਣਾ ਮੰਦਰ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਏਰੀਆ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮੀ 5 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 8 ਵਜੇ ਤੱਕ ਇਸ ਏਰੀਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ VIP ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੂਟ ਬਣਨਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰੇ ਰੋਡ ਖਾਲੀ ਹੋਣੇ ਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦੇਣ ਤਾਂ ਜੋ ਕਿ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਵਾਤਾਵਰਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰੂਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੇ ਲੱਗਣ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦੇਣ। ਕਿਲ੍ਹਾ ਗੋਬਿੰਦਗੜ੍ਹ ਵਿਖੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਵੱਲੋਂ G20 ਮੀਟਿੰਗ ਲਈ ਆਏ ਡੈਲੀਗੇਟਸ ਦੀ ਮੇਜ਼ਬਾਨੀ ਲਈ ਰਾਤ ਦੇ ਖਾਣੇ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸੂਫੀ ਗਾਇਕ ਨੇ ਸੂਫੀ ਕਲਾਮ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਦੌਰਾਨ ਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਸਮਾਜਿਕ ਆਰਥਿਕ ਵਿਕਾਸ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬਹੁਮੁੱਲੇ ਯੋਗਦਾਨ ਨੂੰ ਦਰਸਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿਚਲੇ ਮੰਤਰੀ ਹਰਭਜਨ ਸਿੰਘ ETO ਨੇ ਜੰਡਿਆਲਾ ਦੇ ਦੇਵੀਦਾਸਪੁਰਾ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਚੌਹਾਨ ਵਿਖੇ 20 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨਾਲ ਬਣਨ ਵਾਲੇ 2 ਆਂਗਨਵਾੜੀ ਸੈਂਟਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰੀ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਦੇਵੀਦਾਸਪੁਰਾ ਵਿਖੇ ਨਵੀਂ ਬਣੀ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਬਾਦਲ ਦੇ ਹਲਕਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਊਥ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਤਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਹੇਠ ਹੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਦੌਰਾਨ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਚੋਣਾਂ ਬਾਰੇ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਅਤੇ ਸੰਗਠਨ ਦੀ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਲਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹਰ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਫੇਲ ਸਾਬਿਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੌਰਾਨ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਟਰੱਕਾਂ ਵਾਲੇ, ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁਲਤਾਨਵਿੰਡ, ਅਮਰਬੀਰ ਸਿੰਘ ਢੋਟ, ਕਵਲ ਨੈਣ ਸਿੰਘ ਗੁੱਲੂ, ਗੁਰਦਿਆਲ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ, ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਪੰਡੋਰੀ ਸਮੇਤ ਕਈ ਨੇਤਾ ਵਰਕਰਸ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਸਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਨਲਾਇਕੀਆਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣੀਆਂ ਸੀ। 22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ DC ਦਫ਼ਤਰ ਧਰਨਾ ਦੇਣਾ ਸੀਗਾ, ਔਰ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ 10 ਜੂਨ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਧਰਨਿਆਂ 'ਤੇ। ਮੀਟਿੰਗ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸੰਬੰਧ 'ਚ ਰੱਖੀ, ਬਟ ਅਸੀਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਵਰਕਰ ਸਾਹਿਬਾਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲਾਮਬੰਦ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ
समय के आप सारे तगड़े हो के मैं इस गल की खुशी है कि जिन्हें मेरे श्रोमणी अकाली दल के जुझारू जे मेरे हल्के वर्कर आ उस तरह निडर हो गए तगड़े हो के लोग सेवा दे पहलों की तरह ही लगे आ और आने वाले समय के चंगे रिजल्ट जोड़े आ श्रोमणी अकाली दल के हक के दखने हल्के आए दिन ही धरने लग रहे थे और श्रोमणी अकाली दल ने जदों की रूपरेखा तैयार की कि हलका वाइज धरने देने तो इन्होंने लोगों ने पाबंदी लाती कोई इन्हों डर होगा इन्हों के मन च कोई भय होगा सानू ये बारे कोई पता नहीं बट जो कि तरीक तो बाद वे पद्धर से जोड़े आरने दिए जाएंगे और सरकार दल दलैकियां लोगों दसिया जा रही विधायक डॉक्टर अजय गुप्ता ने गुरबख्श नगर विखे गलियां विच टाइलां लगाने दे कम्मां दी शुरुआत कीती उन्हां लोकां दीआं मुश्किलां सुनियां अते इन्हां दे हल दा भरोसा दित्ता विधायक डॉक्टर अजय गुप्ता ने आख्या कि इलाके दे विकास कारज तेजी नाल जारी हन अते इन्हां विच कोई कमी नहीं आ दित्ती जावेगी कई लोग इस मौके ते मौजूद सन अज मैं पूरे इलाके वासियों नूं इस गल दी बहुत मुबारकबाद दिंदा कि गुरबख्श नगर दे विच इक बड़ा ही अहम पार्क है जिहड़ा पिछले कई सालों तो निगलैक्टिड सीगा पहले असी इस पार्क दे विच इक ट्यूबवैल जिहड़ा इलाके दे लोगों नूं पीण वाले पानी दा एक बड़ा ट्यूबवैल इत्थे लगा दित्ता वो पिछले दिन ही मैं आया सीगा हुण फिर असी सारा पार्क जिहड़ा उहनूं रेनोवेट कर रहे हैं उहदियां जिहड़ियां बाउंड्री वाल्स है उहनां नूं रेनोवेट कर रहे हैं जिहड़ी फलोरिंग टाइल्स है वो नवियां लगा के मतलब यदा पूरा सौंदर्यकरण जोड़ा वो अच्छे ढंग ने कर रहे हैं और ये ही कुछ गलियां जड़ियाँ गुरबख्श नगर दियाँ जिन्हें फ्लोर जोड़े आ खराब हो चुके से उन्होंने भी जड़िया टाइल्स लगा के वधिया फ्लोर बना के देंगे सो खेतरी पासपोर्ट दफ्तर के सेवा केंद्र विखे रोजाना 1200 तो वध पासपोर्ट बिनेकार पासपोर्ट बनवाने लिए आते हैं पासपोर्ट बनवाने वाले लोगों की वध रही गिनती कारण पासपोर्ट की अपॉइंटमेंट जून जुलाई की मिल रही है इस कारण पासपोर्ट सेवा केंद्र विखे 18 मार्च को पासपोर्ट मेला लगाया गया है पासपोर्ट अधिकारी एन के शील ने दसिया कि इस पासपोर्ट मेले विच नॉर्मल ले 751 अते तत्काल ले 455 अपॉइंटमेंट्स खोलिया गई सन अगला पासपोर्ट मेला 25 मार्च शनिवार को लगाया जाएगा खेतरी पासपोर्ट अधिकारी ने दसिया कि रोजाना की अपॉइंटमेंट्स विच नॉर्मल ले 70 अते तत्काल ले 50 अपॉइंटमेंट्स वधाई गई हैं उन्हें पासपोर्ट बिनेकारां नूं अपील की है कि वह पासपोर्ट मेले का वध तो वध फायदा उठाएं पासपोर्ट अपॉइंटमेंट मिलने में दिक्कत तो आ रही इस समस्या को देखते हुए हमने आज एक मेला कर रहे हैं पासपोर्ट सेवा केंद्र में जिसमें 1200 अपॉइंटमेंट खुला गया है 450 की लगभग 450 अपॉइंटमेंट तत्काल की तह कैटेगरी में है और 750 एप्लीकेशन नॉर्मल कैटेगरी में है और 60 एप्लीकेशन हमारे POPs को फिरोजपुर में खुला गया है 25th को भी लगभग 1200 अपॉइंटमेंट हाँ ऑलरेडी हमने खोल दिया और बुकिंग भी चल रही है उनकी और उस दिन भी आपको इसी तरह का लगभग मैंने उस दिन हमने थोड़ा तत्काल की मात्रा ज़्यादा रखा 648 रखा और 450 एप्लीकेशन नॉर्मल कैटेगरी में रखा और मुझे उम्मीद है जे इट विल ब्रिंग डाउन द वेटिंग पीरियड इन द अपॉइंटमेंट साइकिल और जो एक हेवी डिमांड हमें देखने को मिल रहा है ड्यू टू ट्रैवल पोस्ट कोरोना के बाद हमने ये देखा जो ट्रैवल अब्रॉड काफ़ी बढ़ गया है और ट्रैवल अब उस कॉन्सिक्वेंटली पासपोर्ट डिमांड भी यहाँ बढ़ गया है बढ़ती डिमांड को देखते हुए तो हमने ऑलरेडी आपने कहा दो मेला दो नहीं पीछे भी हमने आना 6 मेला किया है इस बार दो मेला और कर दिया और आगे भी ज़रूरत होगी तो हमने और भी मेला आगे आने वाले टाइम पर करना है और मिनिस्ट्री निरंतर प्रयास कर रहे और हम भी निरंतर प्रयास कर रहे लोगों को परेशानी को कम करने के लिए हमने डेली आपने देखा होगा जो वी हैव ऑल्सो इंक्रीज्ड हाँ ना अपॉइंटमेंट्स इन डेली साइकिल 70 अपॉइंटमेंट्स इन नॉर्मल कैटेगरी एंड 50 अपॉइंटमेंट्स इन तत्काल कैटेगरी पहले तत्काल 50 अपॉइंटमेंट डेली होता था अब 100 हो गया है और पहले ओनली मैंने आपका 1050 होता था अब 1000 मैंने 1100 मैंने 50 हो गया तो लोगों में उत्साह है लोगों में अच्छा रिस्पांस मिल रहा है जे लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है पासपोर्ट बनाने में लेके आ रहा है और लेकिन डिमांड थोड़ा सा ज़्यादा है जे अनपेसेंट है और ये भी कोरोना के कारण हुआ है जैसे मैंने पहले इंटरव्यू में एक्सप्लेन किया है क्योंकि वहाँ 19-20-21 में ट्रैवल अब्रॉड बहुत कम हुआ है और लोग एजुकेशन के लिए बिजनेस के लिए टूर के लिए फैमिली मेट्स के लिए जा नहीं पाए तो नाउ डिमांड फॉर पासपोर्ट हैज़ राइजन है ना आफ्टर कोरोना और इट हैज़ बिकम अनप्रेसिडेंटेड और वी हैव बीन टेकिंग स्टेप्स वी आर अंडरटेकिंग स्पेशल ड्राइव्स इसके लिए जैसे मैंने कहा जे
अपने डेली शाम के 5 बजे भी हमने कुछ अपॉइंटमेंट्स खोल रहे हैं, 50 से 60 अपॉइंटमेंट तब भी खोल देते हैं। तो आपने देखा होगा डेली अपॉइंट्स में भी हम 200 अपॉइंटमेंट पर डे भी एक्स्ट्रा कर दिया अपार्ट फ्रॉम द मेला दैट वी हैव बीन ऑर्गेनाइजिंग ऑन हॉलीडेज सैटरडे संडे। खेत्री पासपोर्ट दफ्तर अमृतसर दे विच पासपोर्ट बनवाने वाले दी गिनती लगातार वधन कारण अपॉइंटमेंट जिहड़ी तरीक है वह जून महीने या जुलाई महीने की मिल रही है। सो लोगों की इस मुश्किल को देखते हुए भारत सरकार के विदेश मंत्रालय वालों अमृतसर का जो खेतरी पासपोर्ट दफ्तर है वो तहत जो पासपोर्ट सेवा मेले लगाए जा रहे हैं और पहला जो मेला है वह शनिवार को 18 मार्च को लगाया गया तो अगला जो मेला वो 25 मार्च को लगाया जाना है। सो इस बारे खेतरी पासपोर्ट अधिकारी NS शील होना का आखना है है कि इस दे विच वड्डी गिनती दे विच लोगों ने अपॉइंटमेंट खोलियां गई ने। सो उन्होंने ये भी आख्या कि जिहड़ियां रोज़ाना अपॉइंटमेंट्स ने जी 1200 तो वध सी उहदे विच जी 70 अपॉइंटमेंट नॉर्मल दे विच और 50 जिहड़ियां तत्काल दे विच वधाईयां गई ने। सो उन्होंने ये भी आख्या है कि लोगों नूं पासपोर्ट बनाने कोई मुश्किल ना आवे इस बारे सारे ही प्रबंध किए जा रहे हैं, यह यकीनी बनाया जा रहा है। कैमरामैन राकेश कुमार ने संदीप सियाल, फास्ट न्यूज़ अमृतसर। फास्ट वे दा फिल्मी चैनल नंबर 240 ते, फास्ट वे मूवी चैनल नंबर 241 ते, फास्ट वे मेट्रो चैनल नंबर 242 ते, फास्ट वे म्यूजिक चैनल नंबर 243 ते, गुरुद्वारा श्रीदास साहिब तो सीधा प्रसारण चैनल नंबर 556, श्री दुर्गयाना तीरथ तो सीधा प्रसारण चैनल नंबर 563 ते कीता जा रहा है। मंदिर लाल भवन मॉडल टाउन विखे सवेरे सीधा प्रसारण चैनल नंबर 241 अते शाम नूं सीधा प्रसारण चैनल नंबर 242 ते कीता जांदा है। फास्ट वे दे लोकल चैनलों ते एडवर्टीजमेंट देण लई फोन नंबर 700-930-8833 ते संपर्क कीता जा सकता है। असी अपने चैनल राही अमृतसर शहर बारे हर तरह की खबर विखाते हाँ। डिवेलपमेंट के काम या फिर रिपेयरस शहर में एक नवा रूप देने वास्ते किए जाते हैं। साड़ी कोशिश होंगी है कि प्रशासन तक इनकंप्लीट काम पहुँचाए जाता जो उन्होंने कंप्लीट किया जा सके। G20 सबमिट वास्ते शहर में तकरीबन नवा रूप दे दिता गया है पर कुछ थावां रह गई हैं जो कि ठीक होनी बाकी सी। असी गल कर रहे हैं रामबाग इलाके विच थाने दे नज़दीक खराब सड़क दी। इस इलाके विच काफ़ी रश रहिंदा है अते ट्रैफिक तंग हालातों विच चलता है। शहर दीआं काफ़ी सड़कां नवियां कर दित्तियां गईआं हन पर कुछ थावां रह गईआं हन। रामबाग थाने दे नज़दीक सड़क विच टोए पए होए हन जिन्हां विच पानी भर जांदा है अते कई वार टू व्हीलर वाले अनबैलेंस होण कारण डिगदे हन अते सट्टां भी लग जांदियां हन। जेकर शहर विच डिवेलपमेंट की गई है तो वह हर पासे होनी चाहिए सी। G20 सबमिट के डेलीगेट्स से ट्रैवल करन वाले रूट नू नवा कर दिता गया पर शहर का कुछ हिस्सा माड़े हालात विच ही है। साड़ी टीम नाल उस थां तो लंघदे एक राहगीर ने अपनी नाराजगी जताउंदिया विचार साझे किए। असी भी प्रशासन तो मंग करते हाँ कि सारे शहर नू एक निगाह नाल वेख्या जाए कि जिथों तक किसी ने लंघना सीगा ठीक है वह तो उन्होंने दिखाता भी ये बहुत सोहना शहर अमृतसर ठीक है। जिहड़ियां माड़ियां चीज़ां सीगियां जिथों की लोगों ने लंघना वो टुटे पे आ उन्हां च पानी भरिया पिया जिथों की उन्होंने लंघना उत्थे आए फुल लाते गए जिवें पता नहीं वह पता नहीं की रब हुंदे आ बंदे ठीक है। सारिया सड़कां तुसीं रंजीत एवेन्यू जिथों जिथों ही लंघना एक पासे सड़क पूरी कंप्लीट आ दूजे पासे टोए पए हैगे आ जां तां उह सारा कंप्लीट करदे शहर वासियां नूं पूरी सहूलत दिंदे ते उन्हां नूं भी जां तां उही चीज़ दिखाओ जिहड़ा पंजाब असली हैगा आह पंजाब असली आ आही विखाया जाए वह ना विखाया जाए जिहड़ा आपां सुपनिआं दे विच देखदे आ उह सुपनिआं दा शहर आ जिहड़ा विखा रहे आ उह नहीं विखाउणा चाहीदा आ विखाउण इत्थे आ के। मैं तां कहिंदा मैनूं मौका दित्ता जावे उहनां नूं 10 मिंट दसण दा मैं सारा शहर विखाऊंगा उहनां नूं सारा दसूंगा भी आह देखो आह चीज़ां आह 2 दिन इत्थों दी लंघणा सीगा जिथों की जड़ियाँ जिते गंद पिया उन्होंने पर्दे लाते भी उन्होंने देखना जाए ठीक है। जिथों की आम बंदे ने लंघना वो पानी बच्चे लंघी जाता है जो कोई चंगा बंदा आ रहा जो तो उन्होंने सारा चीज़ा ही उदा दिया दिखाइया जा भाजी जड़िया सही है। जे पंजाब असली पंजाब बनाना ना फिर शुरुआत इतों की जाए ना कि उतों जिथों की कोई चंगा बंदा करता माड़ा बंदा ये चीज़ों देख के माड़ा हो ही जाता तकड़ा तकड़ा हो ही जाता। सो ये सरकार चाहिए हैगा जे चीज़ सही करनी हैगी ज़्यादा बराबर करनी ना जे किसी उन्होंने G20 सम्मेलन हैगा उन्होंने चंगा दिखा रहे है फिर ज़्यादा पूरा शहर चंगा बनाते फिर तो आप भी मानते भी हाँ सरकार ने कुछ किया ठीक है। इदा दिखा के उन्होंने तो दूजे पासे माड़ा पिया है लोग उत्थे धक्के खाते फिरते तो G20 सम्मेलन हैगा जे तो उन्होंने भी
असलीयत दिखाई जाए तो वह भी आपके देशों के जाके दस सकन भी आह असी देश वेख के आए हैं देश के आ सिटी सी इदा की सीगी उ ठीक है जो यदि निंदा होगी फिर आप ही कम करे जो बाकी भी देशों के पंजाब की निंदा की जाऊगी ना पंजाब इदा का सोने की चिड़ी पंजाब सीगा वो ये पंजाब नहीं रह गया गा यह पंजाब नूं दिखाउण उदू बाद लोग काम करनगे। कुछ समय पहला मैडम लक्ष्मीकांत चावला ने एक इंटरव्यू में सानू कहा सी कि शहर में डिवेलपमेंट्स हो जाने लेकिन बार वाले पास वी आई पी एरियाज़ में या उस इलाके में जिते कि डेलीगेट्स ने मूव करना है गल उन्होंने किसी हद तक ठीक सी क्योंकि असं भी यह देख रहे हैं कि रामबाग थाने के कोल जो गोल चक्कर है वो आले दुआले सड़क बहुत बुरा हाल है टुटी हुई है खड्डे पे हुए हैं जे डिवेलप होया से ठीक हुई सी सड़क बढ़िया सी तो यह पोर्शन किवें रह गया असं बार बार मंग करते हैं कॉरपोरेशन तो कि जे इनकम्प्लीट काम है कि उन्होंने कंप्लीट किया जाए लोगों वास्ते अगर वेखते पे हो तो सारे इको जे समझने चाहिए ने शहरवासी जोड़े भी है भावें वो वी आई पी होन शहरवासी होन डेलीगेट्स होन या कोई होर कैमरा परसन विजय नाल जेपी सिंह फास्ट न्यूज़ अमृतसर। श्री दुर्गियाना कमेटी के सबका प्रधान रमेश शर्मा ने श्री दुर्गियाना कमेटी की कार्यशैली के सवाल चुकद्या आख्या कि कमेटी सही ढंग नाल काम नहीं कर रही मंदिर के भोग भंडार के सम्मान की क्वालिटी घटी है विधवा औरतों नूं दिता जाण वाला राशन भी घटा दिता गया उन्हें मांग की कि कमेटी अपनी कार्यशैली सुधार लियावे और मंदिर के विकास लिए काम करे। पत्रकार वार्ता दौरान रविंदर कुमार शर्मा श्याम सुंदर राजेश भनोट अशोक अरोड़ा यशपाल चोरी भी मौजूद सन। ये जी प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये दुर्गियाने की नवी बनी हुई कमेटी जी है वो जिस तरीके चल रही है वो खामियां पब्लिक न दसन वास्ते भोग भंडार के जोड़े प्रोडक्ट ने वो बिल्कुल ही घटिया किस्म के हो गए हैं जोड़ा कोई भी बंदा खाना नहीं चाहता और वो सैंपल लिया के भी तुम विखाए ने जोड़े दुर्गियाने की मठियाई है वो क्वालिटी बिल्कुल ही डाउन हो गई है। लंगर भवन है वो जिन्ने भी मुलाजम किसी वेले रोटी नहीं सी लैके आते वो रोटी इतों खा लेंदे सी उन्हां दी रोटी बंद कर दी गई है। नंबर तीन जिहड़ा राशन विधवा औरतों नूं देण वास्ते खरीदा जांदा सी उहदी क्वांटिटी घटाती गई है इहो जिहियां जिहड़ियां कमियां ने उन्हां नूं दूर करन आप ध्यान देण। हुण समां हो गया एक छोटे जिहे ब्रेक दा ब्रेक तों बाद तुसीं देखोगे कटरा दुल्लो दे लोग सीवरेज प्रणाली ठीक ना होने कारण परेशान ते कुछ होर खबरां एक छोटे जिहे ब्रेक तो बाद। फनलैंड अपने बच्चों को नेचर का अनुभव और राइड्स का फन दीजिए आइए कंपनी बाग में सबके मनपसंद फनलैंड में और मजे लीजिए बेशुमार राइड्स बोटिंग रेस्टोरेंट हॉर्स राइडिंग आर्टिफिशियल जू डांस और बहुत सारी एक्साइटिंग एक्टिविटीज का एंट्री सिर्फ ₹5 से शुरू। Funland in your city, unlimited fun. तुझे देखा हुआ पागल पागल तुम्हारी बॉडी जैसे पारल पारल पासा जाने जा बन मेरी यामाहा लम्बे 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 है द थ्रॉटल लेट मी मेक यू मूव मेक यू मूव कम बैड बॉय बेबी बन द थोड़ा क्रैक जान लेवा रे से मेरा स्वैग लेट मी मेक यू मूव लेट मी मेक यू मूव कौन उत्ते मैं डालर कुटे देख उत्ते कौन कुटा मैं बंदे दिलों नी मेरे
ਖੇੜੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਕਿਉਂ ਟੁੱਟਦੇ ਦਿਲ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਇੱਕ ਪੈਰ ਮੁਹੱਬਤ ਚ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਜੂਨੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪੈਰ ਜੰਨਤ ਚ ਹੁੰਦਾ ਮਿਲੇਗਾ ਇਲਾਜ ਇਹਨਾਂ ਸਭ ਇਲਮਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਆ ਕੀਤਾ ਦੇਖੋ ਆਪਣੀਆਂ ਮਨਪਸੰਦ ਤੇ ਘੈਂਟ ਘੈਂਟ ਫਿਲਮਾਂ ਓਨਲੀ ਔਨ ਤੜਕਾ ਫਿਲਮਾਂ ਦਾ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਕਟਰਾ ਦੁੱਲੋ ਦੇ ਅਧੀਨ ਆਉਂਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਲੋਕ ਪਿਛਲੇ ਕਾਫੀ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਨਰਕ ਭਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰਨ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਹਨ ਜਿਸ ਸੰਬੰਧੀ ਸਾਡੀ ਫਾਸਟ ਨਿਊਜ਼ ਟੀਮ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਇਲਾਕਾ ਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਸੀਵਰੇਜ ਦੇ ਢੱਕਣ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਹੋਏ ਹਨ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਭਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਗੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸੁਧਾਰ ਹੈ ਨਾ ਹੀ ਸਟਰੀਟ ਲਾਈਟਸ ਲੱਗੀਆਂ ਹਨ ਗਲੀ ਵਿੱਚ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਅਵਾਰਾ ਕੁੱਤਿਆਂ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਨ ਆਏ ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੱਢ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਹਾਲ ਇੰਨਾ ਮਾੜਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿਸ ਸੰਬੰਧੀ ਉਹਨਾਂ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਮਸਲੇ ਸੰਬੰਧੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾ ਗਿਆ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਸੁਧਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਸੜਕ ਟੁੱਟੀ ਹੈ ਗਲੀ ਦੀ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਪਲਾਸਟਰ ਦੀ ਪੈਪ ਹੈ ਇਹ ਟੁੱਟ ਜੇ ਕੌਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ ਇਹ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾਈਏ ਉਸ 'ਤੇ ਮਿਹਨਤੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਘਰ ਵਾਲਾ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਅੰਨਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਆਹ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੈ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਮਿਹਨਤੀ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦਾ ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਗੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੀ ਸੌਦਾ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਹੈ ਗਲੀ ਸਾਫ਼ ਕਰੋ ਇਹ ਜੱਟਾ ਕਟਰਾ ਦੁੱਲੋ ਜੱਟਾਂ ਵਾਲੀ ਗਲੀ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹਮ ਨਾ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਨਾ ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ ਸੁਬਹ ਆਨੇ ਜਾਨੇ ਮੇਂ ਇਤਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈ ਦੇਖੋ ਕਿਤਨਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੂੜਾ ਲਗਾ ਹੁਆ ਹੈ ਆਨੇ ਜਾਨੇ ਮੇਂ ਇਤਨੀ ਦਿੱਕਤ ਹੈ ਡੋਗੀਸ ਇਤਨੇ ਸਾਰੇ ਹੈ ਜੋ ਆਤਾ ਜਾਤਾ ਹੈ ਕਾਟ ਲੇਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਓਪਰਾ ਬੰਦਾ ਯਹਾਂ ਪੇ ਆ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ ਮਾਂ ਨੇ ਕਹੀ ਜੀ ਦੇਖ ਲਓ ਅੰਕਲ ਕੋ ਬੋਲਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨੰਗਾ ਦਿਓ ਵਾਪਸ ਹਮ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਤੇ ਡੋਗੀਸ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ अब बताओ हम भी क्या कर सकते हैं कितनी बार बोला है तो कोई हमारी बात तो सुनता नहीं है गवर्नमेंट किस बात की फिर सारा कटरा दुल्लो है वार्ड नंबर 48 पैंती है जी गली जसवंत है जी 5-7 गलियां एक तो अज कुत्तियां दी प्रॉब्लम है कोई सरकार ठीक नहीं करा सकी कूड़ा सीवरेज सरकार टुटी आई है जिस लोग आ के राती डिगदे है जी सट्टां लगियां बच्चे घर नहीं जा रहे बच्चों नूं भाई ने भी वेख्या होने बच्चों नूं दुकानदार घर छड्डन जा रहे है कुत्ते बाइट कर रहे हैं जी कुत्तियां को डरदे पे बच्चे दुकानदार बेचारे भले मानसा साढ़े कु अपनी दुकान छड़ के बच्चों को घर छड़न जाते हैं सब तो वड्डी प्रॉब्लम है इतने सारे सीवरेज जिन्हें भी हर गली के बंद पे ने ओवरफ्लो होए जिदा एक मौजूदा स्थिति दिखाए गए और फोटो खिंचाई गई इस तो पहले भी मौजूदा MLA जे अजय गुप्ता जी ने वह भी हो गए गए विद मौजूदा कमिश्नर श्री संदीप ऋषि जी वह भी इतने हो गए गए लेकिन उन्होंने थले स्टाफ जो है बिल्कुल कोई काम नहीं करते ना परवाह करते सरेआम कहते हैं भी जिन्हों तुम शिकायत करनी है कर दो अच्छे साड़ी की करेगा बदली कर देगा नौकरी थोड़ा कर सकते महल वास महलेदार जो बच्चे बेचारे साढ़े कोई चीज़ लैन जाते मुड़ के घर वापस नहीं जाते कुत्ते इन्ने कट्ठे हो जाते भी जो बच्चे अद्धा अद्धा घंटा ही साइड एक जी सा गलियों के बुरे हाल है सीवरेज के नाल पानी मिक्स आ रहा सीधा कैंसर का मरीज़ बनता बंदा जरा गंदा पानी पीता वो 7 बंदे कैंसर नाल मर चुके हैं जिहड़े पानी गंदा पी पी के कभी सफाइया नहीं हुई पिछे जाके तो अच्छा सीवर की पाइपा फसिया हुई हैं वो टोए एडे पे जो स्कूटर वजदा जनानी आदमी डिगदे है तो एक्सीडेंट हुंदा तो जो तो सवेर तो लैके शाम तक सफाई का कहीदा तो ना सीवरेज की सफाई हुंदी ना कुछ हुंदा तो कुत्तियां दा इह हाल है कि जिहड़े कुत्ते इत्थे वढ जांदे बंदियां नूं अपने टीके लवांदे आ होर किते जा नहीं सकदे ते जिहड़ा नहीं खर्च सकदा वह फिर लाज गुणों मर जांदा गल कर लईए गलियां की चाहे गड्डियां की चाहे सड़कां की चाहे महल्ले की हर तरह का टैक्स लोगों वल्लों वसूलिया जांदा है ते हर तरह के टैक्स की पूर्ति सरकार दे घर कीती जांदी है पर उहदे बदले जे गल कर लईए विकास दे कम्मां की वह बिल्कुल नामात्र ने जिस दियां मूंहों बोलदियां तस्वीरां कटरा डुल्लो वाले इलाके दे विच दिखदियां ने जिथे कि हर तरीके की समस्या दिख रही है चाहे वह सिवरेज प्रणाली की है चाहे वह पीने वाले पानी की है चाहे वह कुत्तियां की है किसी भी समस्या का हल नहीं किया गया जिस संबंध में लोगों का बड़ा रोष है कि प्रशासन पहल के आधार के उत्ते इलाके की जी देख सवारे जिथे विकास के कामों के एडे एडे वे दावे किए जा रहे हैं पर जो गल कर लिए जमीनी स्तर पर वह बिल्कुल नामात्र ने सरकार तो एक ही मंग है कि पहल के आधार के उत्ते इलाके की देख सवार जाए तो जो लोगों की मुश्किल का हल हो सके हुण देखना होगा साड़ी इस खबर तो बाद कि प्रशासन जागरूक हुंदा और कटरा दुल्लो के इलाके जड़े हाल मारे ने किन्ने जल्दी सवारे जाते हैं
कैमरामैन राजन कुमार दे नाल सुशील शर्मा फास्ट न्यूज़। गोइंदवाल जेल दीआं व्यवस्थावां ते एक बार फिर सवाल उठे हन। जेल दे प्रबंध विच लगी पैस्को कंपनी तों जुत्तियां विच लको के ले जाई गई 52 ग्राम अफीम अते 60 ग्राम हेरोइन बरामद कीती गई है। गोइंदवाल जेल विच काम करन वाला पैस्को कंपनी दा एक कर्मचारी ड्यूटी ते जा रहा सी तां उस पासे चैकिंग दौरान जुत्तियां विच लकोई हुई 52 ग्राम अफीम अते 60 ग्राम हेरोइन बरामद कीती गई। इस संबंध विच पुलिस थाना गोइंदवाल विखे मामला दर्ज कीता गया है। ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਮਚਾਰੀ ਐਂਟਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਲਈ ਬਾਹਰ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਐਂਟਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਦੁਬਾਰਾ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੀ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ ਅਤੇ ਚੈਕਿੰਗ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਐਕਸਰੇ ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆਈ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ 52 ਗ੍ਰਾਮ ਫੀਮ ਸੀ ਅਤੇ 60 ਗ੍ਰਾਮ ਜਿਹੜੀ ਹੀਰੋਇਨ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਇਹਦਾ ਜਗਬੀਰ ਸਿੰਘ ਆ ਨਵੇਂ ਪਿੰਡ ਦਾ, ਇਹ ਪੋਸਕੋ ਕਰਮਚਾਰੀ ਸੀ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਪ੍ਰਤਾਪਪੁਰ ਸਥਿਤ ਪੀਰ ਬਾਬਾ ਨੌ ਗਜ਼ਾ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਲੱਕੜਨਾਥ ਨੂੰ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਕੋਲ ਦਫਨਾਉਣ 'ਤੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵਿਰੋਧ ਜਤਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਗੁੱਟ ਬਣ ਗਏ। ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕ ਦਰਗਾਹ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੇ ਗੁੱਟ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਰਹੇ ਹਨ, ਜਦਕਿ ਦੂਜਾ ਗੁੱਟ ਦੇ ਲੋਕ ਲੱਕੜਨਾਥ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਸੇਵਾ ਦੇਣ ਦੀ ਜਿੱਦ ਤੇ ਅੜੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੋ ਗੁੱਟਾਂ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਰਹੇ ਵਿਵਾਦ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕਿ ਆਸ਼ਰਮ ਤੂਨਾ ਸਾਹਿਬ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਗੱਦੀ ਨਸ਼ੀਨ ਮਹੰਤ ਮਲਕੀਤ ਨਾਥ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਹਸਤਸ਼ੇਪ ਕਰ ਦੋਨੋਂ ਗੁੱਟਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਬਿਠਾ ਕੇ ਹੱਲ ਕੱਢਣ ਦਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਗੁੱਟਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਸੰਯੁਕਤ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਗਠਨ ਕਰ ਦਰਗਾਹ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਦਰਗਾਹ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਵੀ ਬਣੀ ਰਹੇ ਅਤੇ ਵਿਵਾਦ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਟਰੱਸਟ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਓਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਬਲਵੰਤ ਨਾਥ, ਨਛੱਤਰ ਨਾਥ, ਆਪ ਨੇਤਾ ਸੰਨੀ ਸਹੋਤਾ ਸਮੇਤ ਕਈ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਲੱਕੜਨਾਥ ਜੀ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਤੋਂ 23 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿਹਾਤ ਹੋਈ ਸੀ। ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਧੀ ਲੱਗੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਮੁਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਦੋਵਾਂ ਧਿਰਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗਰੋਸਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਂਝੀ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਜਾਊਗੀ। ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਹਾਂਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਚੋਲਾ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਸਮਾਧੀ ਲਾਈ ਗਈ, ਲੇਕਿਨ ਇਤਰਾਜ ਦੇ ਇਹਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਖੜੀ ਹੋਈ। ਲੇਕਿਨ ਸੰਤ ਮਲਕੀਤ ਨਾਥ ਜੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸਾਰਾ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਕਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਮਹੱਲੇ ਦੀ ਹੀ ਕਮੇਟੀ ਬਣੇਗੀ, ਮਹੱਲੇ ਵਾਲੇ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਭੰਡਾਰਾ ਵਰਤਾਇਆ ਜਾਊਗਾ, ਕੋਈ ਰਸਮ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ ਜੀ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਜੋ ਵਿਵਾਦ ਇਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਹਮਣਾ ਗਾਂ ਸਟੇਜ 'ਤੇ, ਜੋ ਵੀ ਰਸਮ ਕਰਨੀ ਹੋ ਜਾਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂ ਮਗਰੋਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਰਸਮ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਲੰਗਰ ਹੀ ਵਰਤਾਉਣਾ ਵਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਧੂਣਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮਲਕੀਤ ਨਾਥ ਜੀ, ਗੱਬਰ ਜੀ, ਨਛੱਤਰ ਨਾਥ ਜੀ, ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਵਰਤਾਇਆ ਜਾਏਗਾ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣਨੀ ਆ ਉਹ ਕਮੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਸਹਿਮਤੀ ਨਾਲ ਦੋਵੇਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਣਗੀਆਂ। ਚੌਗਾਵਾਂ ਵਿਖੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸਰਪੰਚਾਂ ਅਤੇ ਪੰਚਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਸਕੀਮਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਲਈ ਸਿਖਲਾਈ ਕੈਂਪ ਲਗਾ ਗਿਆ। ਮਾਸਟਰ ਗੁਰਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ। BDPO ਅਮਨਦੀਪ ਸ਼ਰਮਾ ਸਮੇਤ ਕਈ ਅਧਿਕਾਰੀ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। 15 ਮਾਰਚ ਤੋਂ 22 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਕੈਂਪ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ SIRD ਮੋਹਾਲੀ ਵੱਲੋਂ। ਇਹ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ਾ ਵਰਕਰ, ਆਂਗਨਵਾੜੀ, ਸਕੂਲ ਅਧਿਆਪਕ, ਪੰਚਾਂ ਸਰਪੰਚਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਟੀਚੇ ਮਿੱਥੇ ਗਏ ਨੇ ਵਿਕਾਸ ਦੇ, ਸਥਾਨਕ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਟਿਕਾਊ ਟੀਚੇ, 9 ਥੀਮ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਨੂੰ। ਨਸ਼ਾ ਵਿਰੋਧੀ ਸਮਾਜ ਨਿਰਮਾਣ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਾਲ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦ ਵਿੱਚ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਵੰਡੀਆਂ ਅਤੇ ਹੜ੍ਹ ਉੜਨ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਣ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਦਿੱਤਾ। ਕਈ ਲੋਕ ਇਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਕਿਰਪਾਲ ਕਲੋਨੀ ਬਟਾਲਾ ਰੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇਹ ਕਲੋਨੀ ਪੂਰੀ ਵੱਜਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਵਗੈਰਾ ਵੰਡਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਪਰਮ ਸੰਤ ਅਦਵੈਤ ਸਰੂਪ ਸ਼੍ਰੀ ਆਰਤੀ ਦੇਵਾ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ 44ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਤਸਵ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ 29 ਮਾਰਚ ਅਸ਼ਟਮੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਉਤਸਵ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਭਗਵਤੀ ਜਾਗਰਨ ਮੰਦਿਰ ਮਾਤਾ ਆਰਤੀ ਦੇਵਾ ਕਰਤਾਰ ਨਗਰ ਛਿਆਟਾ ਵਿਖੇ ਹੋਵੇਗਾ। ਫਾਸਟ ਵੱਲੋਂ ਚੈਨਲ ਨੰਬਰ 998 ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਚੌਗਾਵਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਮਿਸ਼ਰੀ ਖਾਨ ਵਿਖੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ SC ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਹੱਡਾਂ ਰੋੜੀ ਨੂੰ ਚੁੱਕਾਉਣ ਦੀ ਮੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ
रोस मुजाहरा किया। मांग की गई कि लोगों दी मंगा छेती तो छेती मनिया जान। इस मौके पर जोविंदर सिंह, रेशम सिंह, गुरजीत सिंह, कपूर सिंह, राज सिंह समेत कई लोग मौजूद सन। तो मसला है जी, साडे पिंड हड्डे रोड़ी का मसला है जी। हड्डा रोड़ी जिहड़ा सब तो 1990 जिहड़ा भी पंचायत ने चुकया है, सत्या भारती जिहड़ा स्कूल बनया उत्थे गया है, उत्थों फिर चुके पंचायत ने साडी ऐसी शमशान घाट के रस्ते लिया जी, रस्ते लिया। उस तो बाद फिर उन्होंने अगे किया गया, उत्तों फिर ढा के ना शमशान घाट के रस्ते लिया गया। तो जिदे कर मुश्किल यह आँगी भी जो कोई मर भी हो जाती, मर्ग हो जाती, कोई बाहरों रिश्तेदार या भैन भरा आए भी या नंघना से बहुत ज्यादा औखिया बाशना बहुत ज्यादा आँदी है, नंघया नहीं जाता। भी सा यही मंग आ भी जिते हैगा हड्डा रोड़ा उत्थे जाए। अगे भी हड्डो रोड़ा जरा बड़े शमशान घाट के लागे ही, उतों जे जिन्होंने लागे बैश बहकों ही उन्होंने उतों चुका दिता। हूँ भी जो अगे हड्डो रोड़े बड़े पंचायत रखूगी जिथे उन्होंने चंकी लगूगी, कोई जिते किसी का भी नुकसान ना कोई हो तो सरकार के ध्यान में जा तब्दील पंचायत हो सकती तो कर लो। परम संत अदवैत स्वरूप श्री आरती देवा जी महाराज जी के 44वें प्रकाश दिवस और नवरात्र के संबंध में 10 मार्च तो 20 मार्च तक प्रभात फेरियां कढ़िया जा रही हैं। इस संबंध में 18 मार्च में भी प्रभात फेरी कढ़ी गई। वड्डी गिनती लोगों ने प्रभात फेरी में भाग लिया। सारे रस्ते प्रभात फेरी का निघा स्वागत किया गया। आखिर विच मुख खबरां एक बार फिर तो। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने वल्ला विखे बनिया रेलवे ओवरब्रिज, लोकां नूं कीता समर्पित। स्थानक सरकारां बारे मंत्री डॉक्टर इंद्रबीर सिग्नेचर ने द ITPI Y20 नॉर्थ जोन टाउन एंड कंट्री प्लैनेट्स कॉन्फ्रेंस नूं कीता संबोधन। अमृतसर विच होण जा रही L20 कॉन्फ्रेंस दे संबंध विच पुलिस ने शहर विच कीता फ्लैग मार्च। ऐसन अज दीआं खबरां, असीं अगले बुलेटिन विच फेर मिलांगे। हुण मैनूं दिओ इजाजत, धन्नवाद।